Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं अमित शर्मा जिन्होंने गिव अवे रखा था 2 मिनी बाइक का। तो दोस्तों यार वीडियो पे बने रहे। अगर दोस्तों यार हमारी वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल पर पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो दोस्तों आज हम बताने वाले हैं कि जो विनर बने बाइक के, जो 2 बाइक थी उनके जो 2 विनर बने उनके आज हम आपको नाम बताने वाले हैं। पूरी डिटेल आपको देने वाले हैं कि कहाँ से भाई ये रहने वाले हैं और कहाँ के हैं और इनको बाइक कब तक मिल जाएगी। तो दोस्तों हमारे वीडियो पे बने रहे। तो दोस्तों सबसे पहले तो भाई को यार बहुत बहुत बधाई हो कि उन्होंने 9 मिलियन है जो क्रॉस कर लिया। हमने कल भी इस पर एक वीडियो बनाई थी, लेकिन दोस्तों हमारी टीम और पूरे जितने भी सब्सक्राइबर है यूट्यूब पे इनके, उनकी तरफ से दोस्तों एक बार फिर से भाई को बहुत बहुत बधाई हो। तो दोस्तों आज बात कर लेते हैं जो मिनी बाइक का ये भाई ने गिव रखा था उनका अनाउंसमेंट कर दिया है, लेकिन दोस्तों उसका हम नाम है जो आखिर में आपको बताएंगे, यानी वीडियो के एंड में बताएंगे। तो जब तक हमारे वीडियो पे बने रहे। तो दोस्तों आज हम बताने वाले हैं कि ये भाई का जो 2 मिनी बाइक का इन्होंने गिव रखा था उनका आज 3 या 4 महीने बाद इन्होंने गिव रिजल्ट है जो निकाल दिया है। लेकिन दोस्तों उसका नाम के लिए आपको कुछ थोड़ा पेशेंस रखना होगा, यानी थोड़ी कुछ यार तसल्ली करनी होगी। हमारी वीडियो पे बने रहे तो आपको सारी जानकारी हम देंगे। तो दोस्तों भाई ने ये बाइक की वीडियो भी बनाई थी और लोगों के सामने जाके इसको ट्रायल भी किया था, यानी खुद भाई ने इसको चला के ट्रायल किया था। लोगों का इन्होंने जो रिस्पांस जाना था कि ये जो मिनी बाइक है वो कैसे लगती है। और दोस्तों सच मानो तो यार भाई ने काफ़ी हिम्मत दिखाई और इन 2 बाइकों पे जाके मार्केट में घूम के आए और इसका रिस्पांस इतना था कि लोगों ने क्रेज़ था कि लोग इस पे फ़ोटो खिंचाने के लिए उमड़ पड़ रहे थे। तो दोस्तों हमारी जो हम पिक आपको दिखा रहे हैं उसमें आप देख सकते हो लोग कुछ आपके सामने फ़ोटो लेने के लिए कितनी लंबी लाइन लगा रखी है, कितनी भीड़ इकट्ठे हो रखी है। और दोस्तों भाई को तो जाने का मौका ही नहीं मिला। तो चलो अब कर लेते हैं जो भाई के जो 2 गिवर विनर थे उनके नाम भी अनाउंसमेंट हम कर देते हैं। तो सब तो थोड़ा सा और सब्र रखिए और थोड़ा सी वीडियो लंबी हो जाएगी, लेकिन वीडियो पे बने रहे। और वीडियो अच्छी लगे तो यार वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। तो दोस्तों हमारे जो फर्स्ट विनर निकले क्रेजी XYZ ने जो रिज़ल्ट निकाला था, उनके जो फर्स्ट विनर थे वो प्रांशु वानी थे। और दोस्तों जो दूसरे विनर थे उज्जवल वशिष्ठा दूसरे विनर का नाम है। और दोस्तों हमारी इस तरह की वीडियो देखने के लिए वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और दोस्तों आप प्लीज़ यार हमें कमेंट कर सकते हैं कि आपको किस यूट्यूबर के बारे में जानना है, हम उसकी वीडियो जल्दी आपके सामने लेके आते रहेंगे। तो चलो मिलते हैं अगली वीडियो में।